कर रही हूँ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट एल एच विंग सबसे पहले तो मैं अपने सीईओ साहब के अगेंस्ट ये बयान देती हूँ कि उन्होंने हमारी बात नहीं सुनी मेरा बी एड जू होता मेरी तहसील बहावल नगर का जिसमें मजूद तायनात डब्ल्यू एम ओ डॉक्टर अनम साहिबा जो इंतहाई करप्ट औरत है जिसको किसी के साथ बात करने की तमीज़ नहीं है उसके ख़िलाफ़ हम लोगों ने तमाम प्रूफ के साथ सीईओ से बात की सीईओ साहब किसी मौक़ को सुनने के लिए तैयार ही नहीं है उल्टा हमें यह कहा जा रहा है कि आप लोग को लोगों को यहाँ से टर्मिनेट करके भेज दिया जाएगा यह डी की कॉल आ गई ये सेक्रेटरी की कॉल आ गई हमें ब्लैक कर रहे हैं हमें थ्रेड कर रहे हैं अब हम बिल्कुल नहीं रुकेंगे और हम उस वक़्त तक काम नहीं करेंगे जब तक डब्ल्यू एम ओ अनम को वहाँ से फारग नहीं किया जाता हमारी बला से उसको जहाँ मर्जी लगाया जाए पहले वो मिंचनाबाद में लड़ाई झगड़े करके आई है हमारे जो प्रेजेंट डी डिप्टी डी एच ओ खालिद साहब हैं वो उनके ऑफ़िस में उनसे सुलह सफाई करवाने के लिए गए उन्होंने उसके साथ बदतमीज़ी की उसके बाद उसने हमारी बाकी जितने भी वहाँ पे एल एच डब्ल्यूज़ हैं उनके साथ बदतमीज़ी की आए दिन कभी उसे कोई मिलने के लिए मर्द जा रहे हैं कोई हमारे अफसरान जा रहे हैं जिनके मैं नाम अभी नहीं ले रही जब वो जाते हैं तो वो फ्रूट्स दूध और पता नहीं क्या कुछ उनके साथ ले जा रहे हैं जिनकी वीडियोस मेरे पास इस फ़ोन में मौजूद पड़ी हुई हैं अगर हमारे मतलब नहीं मानेंगे राबिया को जो बग़ैर रीज़न के वहाँ से ट्रांसफ़र की है उसका ट्रांसफ़र वापस लिया जाए जो सिक्योरिटी गार्ड है उसका ट्रांसफ़र वापस दिया जाए हमारी एल एच पी को उस बीबी ने थप्पड़ मारे उसकी ज़रूरत कैसे हुई हमारे सीईओ साहब का ये राइट है अगर वो उसके सीईओ हैं तो वो हमारे भी सीईओ हैं मैं ये मतालबा करती हूँ कि सीईओ साहब यहाँ पे आए हमारी बात सुनें उस बीबी को यहाँ से निकालें नहीं तो हम पूरे ज़िले का जो काम बंद कर देंगे अल्लाह नज़ीर